सर्दी जुकाम बहुत जल्दी हो जाता है और आप इसे बिना दवाई के ठीक करना चाहते हैं तो क्या करें। दोस्तों, मैं हूं दिव्या धवन, एक सर्टिफाइड न्यूट्रिशनिस्ट, एक डाइट प्लानर और आपकी हेल्थ कोच। आपने आधा गिलास पानी लेना है, उसके अंदर आधा इंच अदरक का टुकड़ा क्रश करके डाल दीजिए। 2 से 3 पत्ते तुलसी के कैसे भी काट कर या फिर उसे पीस कर डाल दीजिए पेस्ट बनाकर। इसके अंदर 2 चुटकी काली मिर्च डाल दीजिए। इस पानी को उबालिए। जब पानी आधा रह जाए, यानी कि आधे से भी आधा गिलास रह जाए, तब आपने इसे छान लेना है। छानने के बाद गुनगुना होने देना है। 1 चम्मच शहद मिक्स कर दीजिए। दिन में 2 बार ऐसा ही काढ़ा बनाकर अगर आप पीते हैं तो ये सर्दी खांसी नहीं होने देता और जिनको हो चुकी है जल्दी ठीक कर देता है।